हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्ट होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं कीबोर्ड की, जो यूएसबी कीबोर्ड है और जो क्वांटम का कीबोर्ड है। और बहुत ही, अगर आपका कीबोर्ड अगर खराब हो चुका है या माउस खराब हो चुका है तो आप क्वांटम का परचेज कीजिए। बहुत ही चीपेस्ट प्राइस है इसका, मार्केट में भी आसानी से मिल जाता है और इसकी सर्विस भी बहुत बढ़िया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि क्वांटम का कीबोर्ड मैंने कौन सा परचेज किया है। ये यूएसबी कीबोर्ड है और ये मात्र मेरे को मार्केट में मिल चुका है। ये 150 रुपये का मिल चुका है, लेकिन जो इसकी एमआरपी प्राइस है वो 280 रुपये है। आइए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अमेजोन पे फेस्टिवल सेल स्टार्ट हो चुकी है। कोई भी आप प्रोडक्ट परचेज करना चाहें तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाके कोई भी प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं, वो भी अफोर्डेबल प्राइस पे, बहुत ही कम प्राइस पे दोस्तों, और बहुत ही ज़्यादा आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि ये क्वांटम का कीबोर्ड है और कीबोर्ड की इसकी अनबॉक्सिंग करने से पहले कुछ बॉक्स का कुछ डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर रुपीज़ का साइन बना हुआ है ऑलरेडी, और यहाँ पर इन्होंने लिख के भी दिया है विद रुपीज़ फ्रंट में रुपीज़ है। अगर दूसरे जो कीबोर्ड्स होते हैं उसके अंदर रुपीज़ का सिंबल नहीं होता है। और ये इसमें क्वांटम का मॉडल भी लिखा हुआ है QHM 7403। ये क्वांटम का मॉडल है, अगर आपको परचेज करना हो तो सर्च कर लीजिएगा इस मॉडल से। और दोस्तों, यहाँ पर ये लिखा हुआ है क्वांटम कीबोर्ड है और ये यूएसबी माउस है, यूएसबी कीबोर्ड है ये। और इसकी बॉडी से आप देख सकते हैं कि ब्लैक में है, मैंने ब्लैक में परचेज करा हुआ है। और दोस्तों, इसका जो प्राइस दिया हुआ है, एमआरपी रेट जो दिया हुआ है इसके ऊपर 280 रुपये एमआरपी रेट है, आप देख सकते हैं। लेकिन मैं इसको जो परचेज़ किया है वो 150 रुपये मैंने परचेज़ करा है इसको। और दोस्तों, आपके लिए बेहतरीन चीज़ ये भी है कि ये मैक में भी सपोर्ट करता है। अगर आपके पास एप्पल का लैपटॉप है, एप्पल का डेस्कटॉप है, उसमें भी ये सपोर्ट करेगा। विंडो 7 में भी सपोर्ट करेगा, विंडो 8 में भी सपोर्ट करेगा। जो इसके बाद अपग्रेड होते गए हैं वो भी उसमें भी सपोर्ट करेगा, जैसे विंडो 10 में भी सपोर्ट करता है दोस्तों। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं, अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करते हैं दोस्तों। अब अनबॉक्सिंग करने के बाद दोस्तों, आप जैसे देख सकते हैं कि ये हमारा आ गया है कीबोर्ड पन्नी रैप है, पूरी पन्नी से पैक हो चुका है। इसे निकालते हैं, कीबोर्ड को बॉक्स से बाहर निकालते हैं। बॉक्स से बाहर निकालने के बाद दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कीबोर्ड है। और ये कीबोर्ड बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट में है। इसका जो वेट है बहुत ही लाइट है, दूसरे अनदर मुकाबले में। जो दूसरे के जो कीबोर्ड्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हैवी होते हैं। चलिए अब ये पन्नी को हटाते हैं इसे। और दोस्तों, जो ये यूएसबी की क्वालिटी है, ये यूएसबी वायर की जो क्वालिटी बहुत बढ़िया है। अगर आपको 150 रुपये में ये मिल रहा है तो बहुत ही बढ़िया मिल रहा है। और बहुत ही क्वालिटी, बहुत ही जेन्युइन, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है दोस्तों। अब चलिए आइए देखते हैं हम ये कीबोर्ड पे। और ये कीबोर्ड है, जैसे कि आप कीबोर्ड देख सकते हैं। और कीबोर्ड पे अगर हम टाइप भी करते हैं तो कोई नॉइज़ नहीं आती दोस्तों। अगर आप जैसे दूसरे कीबोर्ड जो यूज़ करते हैं, कीबोर्ड को यूज़ करते समय नॉइज़ आता है, लेकिन इसमें कोई नॉइज़ नहीं आ रहा। आप जैसे देख सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है दोस्तों। मैं तो आपको ये सजेशन दूंगा, अगर आपका कीबोर्ड माउस खराब हो जाए तो क्वांटम का परचेज़ कीजिए। बहुत ही चीप है, मोबाइल चीप कीबोर्ड है। और इसके जो कॉम्बो पैक आता है 100 से 250 रुपये के बीच में आपको कॉम्बो पैक मिल जाएगा, कीबोर्ड और माउस दोनों का। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।